काली मिर्च जो है खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। अगर किसी को बहुत ज़्यादा खांसी होती है, ड्राई कॉफ हो रही है, तो आपने 1 चमचा शहद लेना है। उसमें अदरक का रस थोड़ा सा डालेंगे, तकरीबन ½ टीस्पून, और 1/4 टीस्पून काली मिर्च मिलाएंगे। और ये रात को सोते वक्त पेशेंट जो भी जिसको भी खांसी का मसला है, चाहे खुश्क हो चाहे बलगम वाली, उसको रात को आप खिला दीजिए। उसके बाद पानी नहीं पीना है कम से कम आधे घंटे के लिए, तो खांसी में बहुत जल्दी आराम आ जाता है। जो बच्चे ये नहीं पी सकते शहद, तो उनको ये करना है कि आपने 1 कप पानी उबालना है, उसमें 1 चमचा शहद डालना है, उसमें कुटी हुई काली मिर्च डालनी है। उसको डाल के आपने बहुत अच्छी तरह से पकाना है और 1 चमचा उसमें आप डाल देंगे अदरक का रस। इसको इतनी देर पकाएंगे कि पानी 1 कप से रिड्यूस होकर ½ कप रह जाएगा, तो ये आपका कॉफ सिरप बन जाएगा बच्चों के लिए। इसको सुबह दोपहर शाम 1-1 चाय का चमचा बच्चों को पिलाइए, तो वो खांसी से महफूज रहेंगे, सीने की जकड़न उनकी ठीक हो जाएगी। उसके अलावा काली मिर्च का एक और बहुत बड़ा फायदा है, वो ये कि काली मिर्च को आप थोड़ा सा क्रश कीजिए, उसका जो छिलका होता है वो उतार लीजिए, उसको खाने में इस्तेमाल कीजिए। वो आपकी जो जमा शुदा चर्बी है आपके जिस्म के अंदर, वो चर्बी सेलुलाइड जो कि नहीं निकल रहा है, ये उसको हिला देता है और निकाल देता है, और खाने में इस्तेमाल कीजिए। उसके अलावा सरसों का तेल लीजिए 1 कप, उसमें अनार का छिलका डाल दीजिए, फ्रेश अनार का तकरीबन आधे अनार का छिलका डाल दीजिए, और 1 बड़ा चमचा काली मिर्च का छिलका डाल दीजिए, जो उसके ऊपर से छिलका होता है वो डाल के इनको पकाइए। काली मिर्च और अनार का छिलका जल जाएगा। इस तेल की मालिश कीजिए वो जगह जहाँ से चर्बी खत्म नहीं होती है, बहुत तेजी के साथ वहाँ की चर्बी धुल जाएगी।